चुनो, कार्यकर्ता हम चुनेंगे। स्मृति ईरानी की राहुल गांधी को खुली चुनौती। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नैन्सी बाजपेयी और आप देख रहे हैं एबीपी लाइव। लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान कभी भी हो सकता है। इस बीच आम चुनावों को लेकर देश की सियासत भी गर्मा गई है। केंद्रीय मंत्री और बीजेपी सांसद स्मृति ईरानी फुल ऑन टफ फाइट देने के मोड में आ गई हैं, जिसके चलते स्मृति ईरानी ने कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को खुली चुनौती तक दे दी है। स्मृति ईरानी ने एनडीए और यूपीए दोनों के 10 सालों पर बहस की खुली चुनौती राहुल गांधी को दे दी है। राहुल गांधी को ओपन चैलेंज देते हुए स्मृति ईरानी ने कहा है कि राहुल गांधी, मैदान तुम चुनो, कार्यकर्ता हम चुनेंगे। लेकिन आज हम डंके की चोट पर कह सकते हैं, और अगर राहुल गांधी तक मेरी आवाज पहुंचे तो कान खोलकर सुन लो, मैदान तुम चुनो, कार्यकर्ता हम देंगे। आओ, तुम्हारे 10 साल और मोदी के 10 साल के बीच में क्या फर्क है, इस पे चर्चा हो जाए। इसके आगे स्मृति ये भी कहती हैं कि मैं ये नहीं कहती कि मैं जाऊंगी चर्चा के लिए, तब तो वो पक्का नहीं आएंगे, लेकिन इतना मैं पक्का कहती हूं कि अगर युवा मोर्चा के किसी कार्यकर्ता ने उनके सामने बोलना शुरू कर दिया तो वो बोलना भूल जाएंगे। राहुल गांधी में इतना दम नहीं कि वो युवा मोर्चा के किसी कार्यकर्ता के सामने भी टिक पाएं। मैं नहीं कहती मैं जाऊंगी चर्चा के लिए, तब पक्का नहीं आएंगे तेजस्वी, लेकिन इतनी गारंटी देती हूं कि युवा मोर्चा का एक भी साधारण कार्यकर्ता जाकर राहुल गांधी के सामने बोलने लगे तो राहुल गांधी में इतना दम नहीं कि युवा मोर्चा के किसी कार्यकर्ता के सामने टिक जाएगा। बता दें कि सोमवार को नागपुर में नमो कार्यक्रम में बोलते हुए उन्होंने ये बयान दिया है। इस दौरान राम मंदिर का जिक्र करते हुए भी स्मृति ईरानी ने कांग्रेस को घेरा। उन्होंने कहा कि जब वो सत्ता में थे तो उन्होंने भगवान राम के अस्तित्व पर सवाल उठाए। इसको लेकर एफिडेविट भी कोर्ट में दिए। उनका अहंकार तो देखिए, जब रामलला के प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण उन्हें भेजा गया तो उसे भी ठुकरा दिया। वो सत्ता में थे तो उनका घमंड ऐसा कि उन्होंने भगवान राम का कोई अस्तित्व नहीं, ऐसा एफिडेविट देश की एक कोर्ट में दे दिया। उनका घमंड देखिए कि जब वो सत्ता में थे तब उन्होंने दस्तावेज दे दिया कि राम सेतु नाम की कोई चीज नहीं। अहंकार आज भी बरकरार है। जब रामलला का भव्य मंदिर निर्मित हो रहा था, जब प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए उनको भी आमंत्रित किया गया, अहंकार देखिए, उन्होंने आमंत्रण को ठुकरा दिया। देवेंद्र भाई, रस्सी जल गई, बल नहीं गया। गौरतलब है कि स्मृति ईरानी ने अमेठी से राहुल गांधी को हराकर इतिहास रच दिया था। ये वो सीट है जिसे कांग्रेस की परंपरागत सीट माना जाता है। इस बार भी बीजेपी ने स्मृति ईरानी पर भरोसा जताते हुए उन्हें अमेठी से लोकसभा चुनाव का टिकट दिया है। वहीं कांग्रेस की ओर से भी राहुल गांधी के चुनाव लड़ने के कयास हैं। अगर ऐसा हुआ तो इस सीट पर एक बार फिर से दिलचस्प मुकाबला देखने को मिल सकता है। अब देखना होगा कि स्मृति ईरानी, जो हर मंच से राहुल गांधी का घेराव करने का एक भी मौका नहीं छोड़ती, अगर इस बार कांग्रेस राहुल गांधी को अमेठी से चुनाव लड़वाती है तो ये जुबानी तीरबाजी किसको कितना जख्म देती है। बहरहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। तमाम बड़े अपडेट्स आप देखते रहें एबीपी लाइव पर।